दोस्तों नमस्कार। रेलवे के लोको पायलट के सभी जो शिफ्ट हैं उनके प्रश्न उत्तर मैं आपके लिए लेके आया हूँ। लगभग 45 से 50 क्वेश्चन की ये वीडियो रहेगी। चलिए पहले क्वेश्चन पे हम चलते हैं। गोवा के मुख्यमंत्री का नाम क्या है? तो गोवा के जो मुख्यमंत्री है मनोहर पर्रिकर हैं। इससे पहले वो भारत सरकार में रक्षा मंत्री के पद पर थे। उन्नति क्रेडिट कार्ड किस बैंक द्वारा जारी किया जाता है? तो एसबीआई बैंक के द्वारा उन्नति क्रेडिट कार्ड जारी किया जाता है। उड़ी बांध कहाँ पर है? बारामुल्ला जो जम्मू कश्मीर में है वहाँ पर उड़ी बांध स्थित है और वॉलीबॉल टीम के कप्तान गुरिंदर सिंह है। पांचवा जो क्वेश्चन हमें प्राप्त हुआ है, वुमेन एशिया हॉकी कप जो जापान में संपन्न हुआ किस टीम ने जीता? तो भारत महिला हॉकी टीम ने जीता। दिल्ली सरकार के चीफ सेक्रेटरी कौन है? तो दिल्ली सरकार के जो चीफ सेक्रेटरी है उनका नाम है अंशु प्रकाश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आरबीआई के गवर्नर पद से मुक्त होने के बाद रघुराम राजन किस यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर हैं? तो वो यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो में प्रोफेसर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एस अगेंस्ट ओड्स बायोग्राफी किसकी है? तो एस अगेंस्ट ओड्स जो है वो सानिया मिर्जा की बायोग्राफी है। झारखंड के गवर्नर कौन है? तो द्रौपदी मुर्मू जो है झारखंड के गवर्नर है फिलहाल। स्टॉक एक्सचेंज ऑफ इंडिया का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो मुंबई में स्टॉक एक्सचेंज ऑफ इंडिया का मुख्यालय स्थित है। और अगर आपका क्वेश्चन आता है कि बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज बीएसई का मुख्यालय कहाँ है, तो वो भी मुंबई में ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है, सबसे कम परमाणु व्ययमान किसका है? तो हाइड्रोजन का जो व्ययमान होता है वो सबसे कम होता है। सबसे भारी धातु कौन सी होती है? ओस्मियम जो होती है वो सबसे भारी धातु होती है। बीसी राय अवार्ड किससे संबंधित है? तो मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया से संबंधित है बीसी राय अवार्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑस्कर अवार्ड 2018 जीतने वाली फिल्म कौन सी है? तो न्यूटन नाम की जो फिल्म है वो ऑस्कर अवार्ड 2018 जीतने वाली फिल्म है। और बिहार के जो मुख्यमंत्री हैं वो हैं सुशील कुमार मोदी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दीपा कर्माकर कहाँ से है? तो जो दीपा कर्माकर जो है वो त्रिपुरा से हैं। ग्रेट अमेरिकन विश बुक किसके द्वारा लिखी गई है? तो जो रोसबर्ग है उनके द्वारा ग्रेट अमेरिकन विश बुक लिखी गई है। दक्षिण गंगोत्री कहाँ पर है? तो दक्षिण गंगोत्री जो है वो अंटार्कटिका में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, बाहुबली मूवी के डायरेक्टर कौन है? राजामौली जो है वो बाहुबली मूवी उन्होंने डायरेक्ट की है। 300 विकेट लेकर अश्विन ने किसका रिकॉर्ड तोड़ा? तो जो डेनिस लिली है उनका रिकॉर्ड अश्विन ने तोड़ा है। बुलेट ट्रेन कहाँ से कहाँ चली? मुंबई से अहमदाबाद बुलेट ट्रेन चलाई गई है। जेपी मॉर्गन का सीईओ कौन है? जेपी मॉर्गन का सीईओ जेमी डेमन है। 26 जनवरी 1950 को किस दिवस के रूप में माना जाता है? तो दोस्तों गणतंत्र दिवस जो होता है वो 26 जनवरी 1950 को मनाया जाता है। तो 26 जनवरी 1950 को गणतंत्र दिवस के रूप में जाना जाता है। इसरो का मुख्यालय कहाँ पर है? तो इसरो का मुख्यालय बेंगलोर में स्थित है। चिरंजीवी ने कौन सी पार्टी शुरू की है? प्रजा राज्यम पार्टी जो है चिरंजीवी ने नई बनाई है, उन्होंने स्टार्ट किया प्रजा राज्यम पार्टी। प्रोटीन की बेसिक यूनिट क्या है? अमीनो एसिड जो है प्रोटीन की बेसिक यूनिट है, अमीनो एसिड बोलते हैं उसको। मलेरिया का परजीवी है प्लाज्मोडियम वाइवेक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आधुनिक आवर्त सारणी का पहला तत्व है
जो हाइड्रोजन होता है वह आवर्त सारणी का पहला तत्व होता है। और कॉपर की परमाणु संख्या कितनी होती है? 29 होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? तो दोस्तों विटामिन सी का रासायनिक नाम होता है एस्कॉर्बिक एसिड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आरबीसी की मृत्यु कहाँ होती है? तो दोस्तों आरबीसी की मृत्यु प्लीहा में होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फाइब्रिन कैसे बनता है? तो थ्रोम्बिन तथा फिब्रिनोजिन से मिलाकर फाइब्रिन का निर्माण होता है। और किस धातु को चाकू से काटा जा सकता है? सोडियम को चाकू से काटा जा सकता है। टेलीफोन की खोज किसने की? ग्राहम बेल ने की। मानव शरीर में वर्टिबल कॉलम में कितनी हड्डियां होती है? तो वर्टिबल कॉलम जो होता है उसमें 26 हड्डियां होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, कौन से बैंक ने उन्नति कार्ड लॉन्च किया? ये क्वेश्चन दोबारा आ गया है, बहुत इंपॉर्टेंट है, 2 शिफ्टों में ये क्वेश्चन आया हुआ है। तो एसबीआई ने जो है उन्नति कार्ड लॉन्च किया है। बल की यूनिट क्या होती है? तो जो है न्यूटन जो बल की यूनिट होती है। सूर्य की ऊर्जा कैसे बनती है? तो सूर्य में जो ऊर्जा बनती है वो नाभिकीय संलयन के द्वारा बनती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मरुस्थल रात में ज्यादा ठंडा क्यों होता है? क्योंकि रेत जल्दी ठंडी होती है तथा जल्दी गर्म भी होती है। फूलों के टॉप पर क्या होता है? स्टिग्मा 1/4, स्टिग्मा 1/2। नेक्स्ट क्वेश्चन होता है, मूवमेंट की यूनिट क्या होती है? तो दोस्तों मूवमेंट की यूनिट होती है किलोग्राम मीटर पर सेकेंड, kgmsc। चांद पर बम फटने पर आवाज पृथ्वी पर कब सुनाई देगी? तो दोस्तों चांद पर अगर बम फटेगा तो पृथ्वी पर आवाज सुनाई नहीं देगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हीलियम को बाह्य कक्ष में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? 2 इलेक्ट्रॉन होते हैं। सेंटीग्रेड व फ़ारेनहाइट किस मान पर समान हो जाते हैं? तो जो होता है 40 के मान पर जो है ये समान हो जाते हैं। रक्त समूह की खोज किसने की? जो आज हम ये कह देते हैं कि ब्लड ग्रुप, इसकी खोज की थी कार्ल लैंडस्टीनर ने। कार्ल लैंडस्टीनर ने ब्लड ग्रुप की खोज की। आनुवंशिकी जनक कौन है? आनुवंशिकी के जनक ग्रेग जॉन मेंडल माना जाता है। तो दोस्तों आगे रेलवे की जो और भी परीक्षाएं होंगी उनके क्वेश्चन भी आप तक पहुंचेंगे। इससे पहले अगर आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब कर लीजिए। और 9 अगस्त के एग्ज़ाम में जो क्वेश्चन पूछे गए थे उनकी वीडियो भी हमने डाल रखी है। सब्सक्राइब करने के बाद वीडियो डिस्क्रिप्शन में आप और बाकी वीडियोस भी हमारी देख सकते हैं। सभी जॉब्स की रिलेटेड जो होती है इन नोटिफिकेशंस की वीडियो, वो भी अगर आप सबसे पहले पाना चाहते हैं तो हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर करके बाकी सभी दोस्तों के पास भी पहुंचाइए। जय हिंद, धन्यवाद।